क्या आपको लगता है कि कोई याद कर रहा है इसलिए हिचकी आती है? हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि हिचकी तब आती है जब कोई याद कर रहा होता है, लेकिन साइंस कहता है ये सब एक प्यारी सी अफवाह है। असल में हिचकी तब आती है जब आपकी डायफ्राम मांसपेशियां अचानक से सिकुड़ जाती हैं। ये मांसपेशियां आपके फेफड़े के नीचे होती हैं और सांस लेने में मदद करती हैं। जब आप जल्दी जल्दी खाते हैं, ठंडा या गर्म पीते हैं या ज्यादा हंसते हैं तो ये मांसपेशियां इरिटेटेड हो जाती हैं और झटका देती हैं, जिससे आपका सांस बंद हो जाता है और तभी निकलती है हिचकियाँ। ये हिचकियाँ कुछ सेकंड से लेकर कुछ मिनट तक रहती हैं और अगर आपकी हिचकियाँ घंटों तक चल रही हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है।